अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। तो हमारे पास गाड़ी है एवरी सबा और मज़दा। इसका जनमन जो नाम है वो मज़दा सकरम है। तो इसकी एवरेज की प्रॉब्लम है और चेक लाइट ऑन है। ये हमने गाड़ी स्टार्ट की और हमारी चेक लाइट ऑन है। तो गाड़ी वाले बोल रहे थे कि हमने इसका इंजन चेंज किया है मुल्तान से। तो इसको अब स्कैन करते हैं। स्कैनर पे कोड किस चीज़ का आ रहा है और आपके साथ शेयर करते हैं। ऑटोमेटिक सर्च चाचा जी किया देखो। गाड़ी वाले बोल रहे थे कि हमने इंजन चेंज करवाया मुल्तान से, तो इसका कोड क्लियर नहीं हो रहा। इंजन पे क्लिक करते हैं। कोड चेक करते हैं। ये हमारा कोड आ रहा, ऑटो सेंसर हीटर सर्किट 1 ऑक्सीजन सेंसर का कोड है। तो एक जनरेटर का कोड है हमारा ALT का, वो भी चेक करते हैं। इसमें जनरेटर की लाइट भी नहीं आ रही। तो चेक करते हैं इसका ऑक्सीजन सेंसर। ये उठाएं। ये इंजन काबली नया डाला है। तो चेक करते हैं बाहर निकलकर। इसका वायरिंग डायग्राम चेक करते हैं पहले तो, इसमें क्या फॉल्ट है। ये हमारा 1 सेंसर लगा हुआ है। पहले तो ये किसी ने बस कह लो कि बेवकूफ़ी की है। ये देखें, ये ऐसे ही किसी ने ग्रिप लगा दिया है। जो उसकी पिन्ने हैं वो तो साथ अटैच ही नहीं हो रही। ये फ़र्क है बहुत ज़्यादा। ये इसका पहले वाला जो कॉपलर है, ये पहले तो ये निकालेंगे, फिर इसका ग्रिप जो हमारा बैठेगा। ये हमारा ग्रिप जो है ना, ये बैठ ही नहीं रहा अपनी जगह पे, क्योंकि पहले ही इधर देखना, पहले ही किसी ने ये कॉपलर उतारा नहीं। तो पहले हम ये इसका पहले वाला जो कॉपलर है वो निकालते हैं। ये अब हमारा ग्रिप बिल्कुल बैठ गया है। तो अब हम चेक करते हैं कि हमारा कोड क्लियर होता है कि नहीं। कोड क्लियर किया।
ये हमारा कोड जनरेटर वाला क्लियर हो गया और ये ऑक्सीजन सेंसर वाला कोड हमारा क्लियर नहीं हो रहा। तो फिर दोबारा कोड क्लियर करते हैं। ये हमारा कोड क्लियर नहीं हो रहा, तो डाटा एक्सट्रीम में जाकर चेक करते हैं कि हमारा सेंसर काम कर रहा है कि नहीं। ऑटो सलफ लगा। ये रीडिंग हमारी रॉन्ग है, ये हमारा सेंसर काम नहीं कर रहा। तो अब इसका वायरिंग डायग्राम चेक करेंगे, या सेंसर ख़राब है, ये दो ही फॉल्ट हो सकते हैं, या इसकी वायरिंग में मसला है तो या इसका सेंसर ख़राब है। तो अब चेक करते हैं इसका वायरिंग डायग्राम, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। ये हमारी रीडिंग सही नहीं है, ये हमारी रीडिंग रॉन्ग है ऑटो सेंसर की। और जब हमारा सेंसर काम करेगा तो तब भी हम आपको रीडिंग चेक करवाएंगे। गाड़ी की एवरेज इसलिए ख़राब है। तो आपके साथ इसकी वायरिंग डायग्राम शो करते हैं कलर कोड के साथ। तो ये मल्टीमीटर को हमने 12 वोल्ट पे सेट किया। तो ग्रिप को ऐसे पकड़ना है सीधा, ग्रिप को ऐसे सीधा पकड़ना है। तो ये 1 नंबर पिन है, ये हमारा ग्राउंड है। ये 1 नंबर पिन ये हमारा ग्राउंड है, और 2 नंबर सिग्नल, और 3 नंबर चाबी स्विच करंट, और 4 नंबर जो है वो जब हम गाड़ी को सेल्फ लगाते हैं तो इसमें अर्थ आता है कंप्यूटर से। तो अब हम आपको प्रैक्टिकल करके इसका वायरिंग डायग्राम चेक कराते हैं। ये हमारा टेस्टर हमने ग्राउंड किया है। ये हमारा अर्थ है जो हमने बोला था कि ये 1 नंबर हमारा अर्थ है, यानी कि ग्राउंड। जगह टिका के जैसे कि हमने बोला था कि ये हमारा ग्राउंड है और ये हमारा चाबी स्विच का करंट है। ये हमारा टेस्टर ऑन हो गया, यानी कि ये हमारा चाबी स्विच का करंट और ये हमारा ग्राउंड है। और ये हमारा 1 2 और 3 4 नंबर जो पिन है ये हमारी है कंप्यूटर के सिग्नल ग्राउंड, यानी सेल्फ लगाने पर इस पिन में 4 नंबर पिन में अर्थ आता है कंप्यूटर की मदद से। तो हम आपको सेल्फ लगा कर चेक करवाते हैं। ये गाड़ी स्टार्ट की, गाड़ी बंद करो, स्विच लगाओ, स्विच लगाया, सेल्फ लगाओ। ये हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी और इसमें कंप्यूटर का सिग्नल भी आ रहा है, यानी कि हमारी वायरिंग बिल्कुल ओके है, हमारी वायरिंग में कोई मसला नहीं है। और अब इसके कलर कोड आपके साथ शेयर करूँगा। लाइट चला लो। ये जो ग्राउंड है हमारा, ये हमारा ग्राउंड है 1 नंबर पिन, और ये ब्लू तार वाइट तारी, और 2 नंबर सिग्नल ये हमारी रेड कलर की है, और 3 नंबर ये हमारी ब्लैक तार रेड तारी है, और 4 नंबर पिन जो कंप्यूटर से अर्थ आता है स्टार्ट होने पर, ये हमारी हरी तार
और पीली धारी, हरी तार और पीली धारी, ये इसका वायरिंग डायग्राम था कलर कोड के साथ। तो अब हमने इसकी वायरिंग कन्फर्म कर लिया, हमारी वायरिंग में मसला नहीं है, कंप्यूटर के सिग्नल भी आ रहे हैं, चाबी से उसका करंट भी आ रहा है और ग्राउंड भी आ रहा है। अब बाकी रह गया हमारा ये सेंसर हम चेक करेंगे कि हमारा सेंसर काम कर रहा है या नहीं। पहले तो फॉल्ट था कि ये कॉपलर इधर लगा हुआ था, बस वो मुल्तान वाले भाई जो भी थे उन्होंने बस ऐसे जुगाड़ लगा दिया। तो अब सेंसर चेक करते हैं। काटी नूटी पे मीटर हमने कर लेना इधर सेट। ये सिग्नल काटी नूटी पे कर लिया, गाड़ी ऑफ करो। अब चेक करते हैं हमारा सेंसर काम कर रहा है या नहीं। ये जो हमारी 2 तारें हैं, इसमें हमारा जो मीटर है काटी नूटी साउंड की आवाज़ आनी चाहिए। तो सेंसर एक दो और चेक कर लिया। ये देखें, डायरेक्ट लगाने पर साउंड की आवाज़ आ रही है, पीप की। ये हमारा सेंसर काम नहीं कर रहा। ये काटी नूटी हमने चेक किया, ये सेंसर बस ऐसे ही उन्होंने उठाकर डाल दिया गाड़ी में। तो वैसे चेकिंग के लिए ये होंडा का है, होंडा सिटी का। तो ये हम काटी नूटी चेक करते हैं। इसकी भी ये 2 तारें ब्लैक होती हैं, ये चेक करते हैं कि हमारा सेंसर काटी नूटी ये हमारा काटी नूटी सेंसर काम कर रहा है। ये आपके साथ हम शेयर करते हैं। ये ऐसे पता चल जाएगा यार, ऐसे छोड़ो इसको, इस पर सेट करो। ये हमारा काटी नूटी काम कर रहा है। ये सेंसर होंडा सिटी का है, सिर्फ आपको चेक कराने के लिए ये हमने आपको सिर्फ चेक कराने के लिए इसको चेक किया है। तो इसकी काटी नूटी काम नहीं कर रही है, हमारा बिल्कुल डेड है। और अब इसका जेनवन मंगवाएंगे और इसका ऑक्सीजन सेंसर चेंज करेंगे और फिर आपके साथ वीडियो। फॉल्ट तो हमने शेयर कर दिया, फिर हम लाइव इंशाल्लाह वीडियो बनाकर जब हम नया सेंसर डालेंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों, हमने ऑक्सीजन सेंसर इसका चेंज कर दिया। तो अब चेक करते हैं कि हमारा कोड क्लियर हो रहा है कि नहीं। ये हमने कोड क्लियर किया। नो डी से ये हमारा कोड क्लियर हो गया। स्क्रम गाड़ी है, एवरी डब्बा भी बोलते हैं इसको, इंजन एवरी का है। तो ऑक्सीजन सेंसर जापानी गाड़ी का हमने चेंज करके लगाया, अल्ट्रेशन करके। इसका जेनवन तो हमें नहीं मिला क्योंकि बैकवर्ड इलाका है हमारा, लेकिन हमारा काम चल गया। हम आपके साथ हम इसकी रीडिंग भी शेयर करेंगे। तो पहले हमने वीडियो बनाई थी, वो रीडिंग भी चेक कर लेना और ये रीडिंग भी चेक कर लेना। चलो लगाओ। हमारी चेक लाइट भी चेक कर लें।
हमारा फॉल्ट क्लियर हो गया। ऑक्सीजन सेंसर भी हमारा काम कर रहा है, रीडिंग भी ठीक है। तो इसमें ऑक्सीजन सेंसर का फॉल्ट था, वो हमने चेंज करके लगा दिया। तो दुआओं में याद रखना। इमरान इलेक्ट्रिशियन, हाईवे रोड, फोर्टाबाद। फिर हाज़िर होंगे एक नई वीडियो के साथ।